રાગ દરબારી અતિ ગંભીર રસપ્રધાન રાગ છે, જેને સાંભળવાથી અસ્થમા જેવા રોગમાં ફાયદો થાય છે, તેમજ માથાનો દુખાવો મટી જાય છે. સા રે ગ મ રે સા મ પ દ ની સા સા ધ ની પ મ પ ગ મ રે સા. योगेश्वर दत्त दया तुझ एक जग मां प्रतिपाल. सूया करी प्रगट्यो जग कारण निश्चय. ब्रह्मा हरिहर नो अवतार शरणागत नो कारणहार. अंतरयामी सचित सु आहार सद्गुरु त्रिभुज सुमो. जोड़े अन्नपूर्णा करवाय शांति कमंडल कर सोहाय. न्याय चतुर्भुज षड्भुज सार अनंत बाहु तू निर्धार. આવ્યો શરણે બાળ અજાણ ઊઠ દિગંબર ચાલ્યા પ્રાણ. सोनी अर्जुन के रोजार तीजो पूर्वे तू साक्षात. ધીરે ધીરે સિદ્ધિ અપાર અંતે મુક્તિ મહાપદ સાર. ईगो आजे प्रेम विरम तुझ बिन मुझने नालम. વિષ્ણુ શર્મ દ્વિજ તાર્યો એમ જમ્યો શ્રાદ્ધમાં દેખી પ્રેમ. जम्भ दैत्य थी प्रासादे दीधी महरत क्या तत थे. विस्तारी मायादिति सूर इंद्र करे हणाव्यो दूर. देवी लीला कई कई शर्म कीधी वर्णवे कोते सर्व. दौड़ो आयो सुतने काम कीधो एने निष्ठाम. बोधाय तुने परशुराम साध देव प्रह्लाद काम. देवी तारी कृपा अगाध प्रेम सुने ना मारो साथ. गौण अंतना देखानंद आकर अधवच शिशुनो अंत. जोई द्विज स्त्री केरो स्नेह कयो पुत्र तू निसंदेह. मातृगामी करितार कृपा तारो धोवी छे खगमार. पेट पीड़ थी तार्यो विघ्न ब्राह्मण शेत पुकार्यो शीघ्र. करे प्रेमना मारी बात जो आणी गमये कजवार. शुष्क काष्ठ ने आया पत्र कयो प्रेम पूजासिन अथ. जर जर वंध्या तेरा स्वप्न कया सफल ते सुतना कृष्ण. करी दूर ब्राह्मण नो गोड़ लीला पूरण एना कोड. वंध्या भैंस कुछ भी दे हरु दारिद्र के तत के. झालर खाई लीजो एम लीधो सुवर्ण घट सा प्रेम. ब्राह्मण स्त्री नो कृत भर था
आदि व्याधि उपाधि सर्व तळे स्मरण मात्र थी शर्म मूठ चोट ना लागे जान पामे नर स्मरणे निर्वाण ताकण शाकण भैसासु भूत पिशाचो जंतसूर नासे मूर्ति लईने दूर रक्त धून सांभळता मूर्त करी धूप गाये जे दत्त भावनी आसक्ते सुधरे तेना बनने लोग रहे न तेने न्याय शोक दासी सीति तेनी थाय दुख दरिद्र तेना जाय पावन गुरुवारे नित देव करे पाठ पावन सप्रेम यथावकाशे नित्य नियम तेने कति न दण्डेयम् अनेक रूपे तेज अवन भजता नडे न माया रंग सहस्रनामे नामीये तत दिगंबर असंग छे बंधु तुझने बारंबार वेद श्वास तारा